एक घने जंगल में सारे जानवर खुशी से रहते थे, लेकिन एक दिन वहाँ आग लग गई। सारे जानवर घबरा गए और भागने लगे। तभी एक छोटी चिड़िया ने अपनी चोंच में पानी भरा और आग पर डालने लगी। बंदर ने हंसकर कहा, इतने से क्या होगा? चिड़िया बोली, शायद कुछ न हो, लेकिन मैं अपनी कोशिश छोड़ नहीं सकती। उसकी लगन देखकर सब जानवर भी मदद में जुट गए। धीरे धीरे आग बुझ गई। जंगल फिर से हरा भरा हो गया और सबने सीखा कि छोटी कोशिश भी बड़े बदलाव ला सकती है।